दोस्तों ये येलो और रेड कलर का जो हिबिस्कस का प्लांट है, आप देखेंगे इसमें सिर्फ एक ही ब्रांच है। तो जब तक ये मतलब पूरा लंबा एक ही ब्रांच है, तो मैं इसको कट कर रही हूँ यहाँ से और लगाएंगे इसके कटिंग। तो मैंने यहाँ से तिरछा ही कट कर लिया है, आपने देखा ही है, नोड एरिया से जस्ट नीचे। तो क्योंकि मैं थोड़ा सा भी इससे कटिंग्स वेस्ट नहीं करना चाहती हूँ इसीलिए। और चलिए बताती हूँ मैं किस तरह से इसको लगाऊंगी। आप लोग हमेशा बोलते रहते हैं कि कोकोपीट में लगाते हैं, कोकोपीट में लगाते हैं। तो देखिए अभी रेनी सीजन स्टार्ट हो गया है, अभी आप सॉइल में भी लगा सकते हैं। तो मैंने सारे लीव्स वगैरह यहाँ पर सबसे पहले